हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं लेवोलिन प्लस कफ सिरप के बारे में। दोस्तों बात करेंगे इसके यूजेस के बारे में, साइड इफ़ेक्ट के बारे में और किस तरह के कफ के लिए लेवोलिन प्लस सिरप का यूज़ किया जाता है। दोस्तों लेवोलिन प्लस है एक बहुत ही वेल नोन कंपनी सिप्ला कंपनी का प्रोडक्ट है और ये दोस्तों शुगर फ्री सिरप है। मैंगो फ्लेवर में अवेलेबल होती हैं और इसकी जो प्राइस है वो है 115 रुपये। दोस्तों इसका जो उपयोग है मेनली वेट कफ यानी गिल्ली खाँसी अगर आपके जो है सीने में बहुत ही ज़्यादा कफ भर गया है, तो दोस्तों उसके लिए लेवोलिन प्लस सिरप का यूज़ किया जाता है। इसमें जो 3 कंटेंट दिए गए हैं जिसमें कि एम्ब्रोक्सोल, लेवोसैल्ब्यूटामॉल, गुइफेनेसिन, ये दोस्तों कफ को पतला करके बाहर निकालने के लिए बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। और दोस्तों ये